अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। स्पेशली व्लॉग के लिए आपके लिए जो है ना, मैं आज हवेलियाँ पहुँचा हूँ। तो चेक करें नज़ारा इधर का। सारी रात सफ़र की है तो अभी रोशनी हुई है। और चेक करें ये सीने, ये साथ जो है दरिया है। तो अभी जाएंगे आगे, एबटाबाद की तरफ जाना है। तो चेक करते हैं, अभी चलें फिर हमारे साथ। पहले मैं उस साइड पे था, वो सामने चेक करें। इस जगह पे खड़ा होके तो वीडियो शूट की है। तो अभी ये चेक करें, इधर से व्यू। कचरा बहुत ज़्यादा है लेकिन सीन जो है ना एंड है माशाल्लाह। आगे चलते हैं, अभी टाइम बहुत कम है। घर मैंने इधर का बताया लेकिन मैं जा आगे रहा हूँ। एक दो पॉइंट है एबटाबाद के पास, वो चेक करेंगे। तो अगर तो मज़े का हुआ पैसे पूरे हो जाएंगे। आज मैं सोऊंगा नहीं, दिन को तकरीबन असर के टाइम, हाँ असर तक जो है ना वीडियो वगैरह शूट करूँगा। उसके बाद कहीं स्टे कर लूँगा होटल वगैरह में। तो कोशिश यही है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाऊँ अच्छी। तो मिलते हैं अगले सीन में। तो गाइस एक दफ़ा फिर वापस आ चुका हूँ। मैं इतना थक गया हूँ, इतना ज़्यादा थक चुका हूँ कि बता नहीं आपको सकता। लेकिन ये सीन देखने के बाद जो थकन है सारी दूर होगी। चेक करें कैसा सीन है। तो गाइस यहाँ पे अब नाश्ते का सीन बन गया है। नाश्ता करूँगा, इधर से ऑर्डर दे चुका हूँ। तो बाकी आपके साथ शेयर करूँगा। मुझे लगता है बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अब इधर बैठूँगा तकरीबन आधा घंटा, फिर जो है आगे जाऊँगा। अब जो है नाश्ता करूँगा, नाश्ता करने के बाद थोड़ी देर बैठूँगा, चाय पीऊँगा, फिर जो है आगे फिर आपको सीन वगैरह चेक करवाएंगे। तो मिलते हैं जी अगले पार्ट में। क्या है हाल है?